वायरलेस ईयरफोन्स की लेटेंसी की वजह से प्लेयर की अस्थियां उठने के बाद आवाज आती है, तो इसका एक मस्त जुगाड़ बताता हूं। तो आपको अपने फोन सेटिंग्स पे जाके बिल्ड नंबर पे 4-5 बार टैप करना है, जिसके बाद डेवलपर ऑप्शंस ऑन हो जाएंगे। अब आपको सर्च करना है एनेबल गेबल डॉश। अब इसको ऑन कर दो, जिसके बाद आपके वायरलेस ईयरफोन्स की लेटेंसी बहुत ज्यादा कम हो जाएगी और आपका गेमिंग एक्सपीरियंस काफी ज्यादा तगड़ा होने वाला है। आपको वायर्ड ईयरफोन्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी इसको सेव कर लो, वरना डेफिनेटली भूल जाओगे। ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और फॉलो या सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपको ऐसा कंटेंट मिलता रहे।